नमस्कार मैं सुधानशुर अग्वनशी और आज प्रस्तुत है सूर्यकान्त त्रिपाठी निराला की प्रसिद्ध कविता पुकुर्मुत्ता एक थे नववाग, फारस से मंगाए थे उलाग, बड़ी बाड़ी में लगाए देशी पौधे भी उगाए रखे माली कई नवकर गजनवी का बाग मनहर लग रहा था, एक सपना जग रहा था, सांस पर तहजीब की, गोध पर तरतीब की, ख्यारिया सुंदर बनी, चमन में फैली घनली फूलों के पौधे वहां लग रहे थे खुश्नुमा, बेला, गुल शब्बो, चमेली, कामिनी, जुही, नर्गिस, रातरानी, कमलीनी, चमपा, गुल मेहंदी, गुल खैरू, गुल अब्बास, गेंदा, गुल दावुदी, निवाड, दंधराज, और कितने फूल फवारे कई, रंग अनेकों, सुर्ख, धानी, चमपाई, आसमानी, सब्ज, फिरोज, सफेद, जर्द, बादामी, सभी, भेद, फलों के भी पेण थे, आम लीची, संतरे और फाल से, चटकती, कलिया, निकलती, म्रदुल गंध, लगे, लगकर, हवा, चलती, मंद, मंद, चहकती, आग चिडियों का बना था आश्या, साफ राह, सिराद दोनों ओर, दूर तक थेले हुए कुल्चोर, बीच में आराम गाह, दे रही थी बड़पन की था, कहीं जरने कहीं छोटी सी पहाडी, कहीं सुथरा चमन, नकली कहीं जाडी, आया मौसम खिला फारस का गुलाब, पर उसका बड़ा था रोबो दाग, वही गंदे में उगा देता हुआ वुत्ता, पहाडी से उठे सिर एंट कर बोला हुकर मुत्ता, अवे सुन बे गुलाब, भूल मत जो पाई खुश्बू रंगोवाब, खून चूसा खाज का तूने असिष्ट, डाल पर इतराता है खाड़ा घाम, हाथ जिसके तू लगा, पैर सर रखकर वो पीछे को भगा, औरत की जानिब मैदान यह छोड़कर, तबेले को टट्टू जैसे तोड़कर, शाहो, राजो, अमीरों का तू रहा प्यारा, तभी साधारणों से तू रहा न्यारा, वरना क्या तेरी हस्ती है प मुझको सदा महरु निस्ता, जो निकाले इत्र रू ऐसी दिशा, बहा कर ले चले लोगों को नहीं कोई किनारा, जहां अपना नहीं कोई भी सहारा, ख्वाब में डूबा चमकता हो सितारा, पेट में हो दंड पेले हो चुहेल, जबा पर लफज प्यारा, देख मुझको, द कॉलिक, तू रंगा और मैं धुला, पानी मैं तू बुल बुला, तू ने दुन्या को बिगाडा, मैंने गिरते को उभाडा, तू ने रोटी छीनली जनखा बना कर, एक की दी, तीन मैने गुन सुना कर, धन्यवाद